देखो आज मैं मस्त अपने थार के साथ ऑफ रोडिंग कर रहा था और ऑफ रोडिंग करते करते तभी मेरे थार का ब्रेक फेल हो जाता है और तभी मेरी थार आउट ऑफ कंट्रोल होकर इस साइड के सबसे बड़े गंदे नाले में चली जाती है। उसके बाद मैं किसी तरह अपनी थार को बाहर लेकर आता हूँ और ये क्या भाई, मेरी व्हाइट थार पे तो गंदा गंदा कीचड़ लग गया यार। जिसके बाद मैं अपनी थार को साफ कराने के लिए वॉशिंग सेंटर पे जाने लगता हूँ। बाकी तुम लोग क्या टुकुर टुकुर देख रहे हो? अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब याद से कर दो यार, क्योंकि बिना बोले तुम लोग करते नहीं हो तो कर दो। और मैं अपनी गाड़ी यहाँ पर साफ कराने के लिए खड़ी कर देता हूँ और फिर यहाँ से घूमने के लिए निकल पड़ता हूँ। और मैं जा रहा था तभी मेरे को एक गोल्डन कलर की कार दिखाई देती है और मैं देख ही रहा था तभी एक बंदा मेरे को वहाँ से मार कर भगा देता है। उसके बाद 2 घंटे के अंदर मेरी गाड़ी साफ हो जाती है और मैं यहाँ से चला जाता हूँ। और थोड़ी देर में मैं बदला लेने के लिए फिर आता हूँ और अपनी आरपीजी से उनकी सारी गाड़ियों को ब्लास्ट कर देता हूँ।